And the purpose of ISKCON is to systematically propagate spiritual knowledge to society at a large and to educate all people in the technique of spiritual life in order to check the imbalance of values in life and to achieve real unity and peace in the world. So the purpose of ISKCON is to give values and morality so that there can be peace and unity in the society. We need car in our life. How many of you need car in your life? Raise your hand. Car chahiye ki nahi sabko? Haan chahiye na. Milega ki nahi milega alag baat hai. Haath utha dijiye. Theek hai? Sabko car chahiye na? Haan, everyone wants car. How many of you want sanskar? We need car and we need संस्कार नहीं रहेगा, केवल कार रहेगा तो क्या होगा? एक्सीडेंट ही एक्सीडेंट होगा. उस एक्सीडेंट को हम क्या कहते हैं? उस एक्सीडेंट को कहते हैं कॉन्फ्लिक्ट. उस एक्सीडेंट को कहते हैं सेपरेशन. उस एक्सीडेंट को कहते हैं डिवोर्स. उस एक्सीडेंट को कहते हैं 35 टुकड़ा. ओके. तो कहने का अर्थ है कि वी नीड कार एंड वी नीड संस्कार. बोथ आर इंपॉर्टेंट. तो ISKCON एग्जैक्टली इन वर्ड ISKCON इज गिविंग संस्कार टू दी सोसाइटी. तो कार के लिए आप यहाँ पे आ रहे हैं, एजुकेशन ले रहे हैं, लेकिन संस्कार के लिए कुछ प्रयास करते हैं हम? नहीं करते हैं. बट संस्कार इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इन आवर लाइफ. तो टुडे विल सी इंजीनियरिंग द माइंड. तो सम पॉइंट्स विल डिस्कस टुडे. देर आर डिफरेंट पॉइंट्स लाइक power of mind, definition, production, function, steps of fall down, mechanism and tips for mind control. Today we'll see this main part of function and what is mind, thoda hum dekhenge. Before that, modern world. To science ke dwara hume bahut kuch prapt hua hai. More comforts, science ne hume diya na? But there is still more conflict. Is it right? Yes. More facility, but there is more anxiety. More information, but there is more misconception. More medicine, there is more disease. More development, more disappointment. More stress, more success, more stress. More money, more misery. More degree, more misery. More education, more frustration. More solution, more pollution. More acquisition, and more dissatisfaction. Why? क्यों ऐसा है? अब यहाँ पे देखेंगे, साइंस एक तरफ से कंफर्ट, फैसिलिटी, इंफॉर्मेशन, मेडिसिन सब कुछ दिया है, बट उसके साथ साथ कॉन्फ्लिक्ट, एंग्जाइटी, मिसकंसेप्शन, डिजीज, डिससेटिस्फेक्शन, ऑल दिस नेगेटिविटीज आर देयर. तो इसका अर्थ क्या है? दिस एग्जैक्टली दिस स्लाइड इज गिविंग यू ए मैसेज. एंड व्हाट इज दैट मैसेज? इज इट राइट? यहां पे जो लिखा गया है, ओके. तो इससे एक मैसेज मिलता है. कोई बताने की प्रयास करेंगे? आप लोग 11 साइंस है ना सब लोग? ओके. एनी मैसेज दिस इंफॉर्मेशन इज गिविंग? एनीवन वांट टू शेयर? Okay, one message is giving that science has given many solutions, but still there is a problem. That indicates that science has no solution for all problems. Yes? Kuch solution hume diya hai, lekin all problem ka solution science ke paas nahi hai. So there is another science jisko ki humne neglect kar diya hai. Usko hum kya kehte hain? Spiritual science kehte hain. We need material science. We need material facility, we need material comforts, but at the same time, we need peace of mind, we need values, we need cooperation, we need satisfaction. That is the essential part of our life also. ऐसा नहीं कि केवल material acquisition ही essential है, but these principles, these experiences also important in our life, and that experiences we can attain by spirituality. But because of mind exactly, we are in a position of conflicts, anxiety, misconception, frustration, dissatisfaction. Therefore, the root cause of all these things is mind. And science has invented many things to control many
ऑब्जेक्ट्स, पर साइंस ऐसा कुछ डेवलप किया नहीं है जिससे कि आपको आप आपका मन को कंट्रोल कर पाएंगे। ऐसा कुछ बनाया है? मन को अनकंट्रोल करने के लिए साइंस ने बहुत कुछ बनाया है, मन को डिस्ट्रैक्ट करने के लिए साइंस ने बहुत कुछ बनाया है, लेकिन मन को कंट्रोल करने के लिए कुछ बनाया है? देयरफॉर वी नीड अनदर साइंस, दैट इज एग्जैक्टली स्पिरिचुअलिटी। तो आजकल सोसाइटी में आप देखेंगे प्रॉब्लम्स बढ़ रहा है बिकॉज स्पिरिचुअलिटी को हमने साइड कर दिया। एक बार एक स्कूल में एक इंस्पेक्टर आए, एजुकेशनल इंस्पेक्टर, बच्चे कैसे पढ़ रहे हैं, उनके किस मोरल नॉलेज कितना है वो स्टडी करने के लिए आए। तो एक स्टूडेंट को खड़ा किए, नवी स्टैंडर्ड का स्टूडेंट था, उसको पूछे कि शिव जी का धनुष कौन तोड़ा? आप लोगों को पता है शिव जी का धनुष कौन तोड़ा? भगवान राम ने तोड़ा, ठीक है ना। तो लड़का को पूछे शिव जी का धनुष कौन तोड़ा, तो डर गया, कुछ पता ही नहीं था। तो इंस्पेक्टर ने थोड़ा जोर से पूछे, तुझे पूछा ना शिव जी का धनुष कौन तोड़ा, तो डर गया, बोला सर मैंने नहीं तोड़ा। उसको पता नहीं एग्जैक्टली रामायण क्या होता है, वो पूछने वाले, वो जानने वाले थे एग्जैक्टली यहाँ पे राम के बारे में कुछ नॉलेज है कि नहीं। अरे मैं तुझे पूछ रहा हूँ शिव जी का धनुष कौन तोड़ा, तो सर मैं सच बोलता हूँ झूठ नहीं बोलता हूँ। बाद में टीचर को बुलाए और टीचर को पूछे, ये लड़का को मैंने पूछा शिव जी का धनुष कौन तोड़ा, ये बोल रहे हैं कि मैंने नहीं तोड़ा, आपका क्या कहना है? सर ये लड़का सीधा साधा लड़का है, ये कभी झूठ नहीं बोलता। तो टीचर भी इस प्रकार बोला। बाद में इंस्पेक्टर ने सोचा ठीक है प्रिंसिपल के पास जाते हैं और प्रिंसिपल को जाके पूछे, सर ये स्टूडेंट को मैंने पूछा शिवजी का धनुष कौन तोड़ा, वो बोल रहे हैं मैंने नहीं तोड़ा, टीचर बोल रहे हैं ये सीधा साधा लड़का है, आपका क्या कहना है? सर इतने टेंशन क्यों लेते, कोई भी तोड़ा रहेगा जितना खर्चा हुआ रहेगा हम लोग दे देंगे। तो यू अंडरस्टैंड द पॉइंट। तो इसे मैं क्या बताना चाहता हूं आपको, तो जनरली हमें राम जैसे बेटा चाहिए, राम जैसे पति चाहिए, राम जैसे बॉयफ्रेंड चाहिए, ओके, सीता जैसे बेटी चाहिए, सीता जैसे पत्नी चाहिए, लेकिन हम रामायण नहीं सुनेंगे, हम पठान देखेंगे, ओके, हम दंगल देखेंगे, हम बॉलीवुड हॉलीवुड से ये कैरेक्टर नहीं ले सकते। कहने का अर्थ है हमारा जो शास्त्र है, वैदिक शास्त्र जो है, वेद का अर्थ क्या है, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ वेदा? वेद मीन्स नॉलेज, वेद मीन्स साइंटिफिक नॉलेज, तो दैट इज देयर टू कंट्रोल द माइंड, संस्कार बढ़ाने के लिए उसका सिस्टम है। लेकिन वी रिजेक्टेड रामायण, वी रिजेक्टेड वेदा, वी रिजेक्टेड महाभारत, वी रिजेक्टेड राम, वी रिजेक्टेड कृष्णा, एंड वी वांट राम, वी वांट कृष्णा, वी वांट सीता, दैट इज नॉट पॉसिबल। तो बॉलीवुड हॉलीवुड क्या बना सकता है? बॉलीवुड हॉलीवुड जनरली रावणा निर्माण कर सकता है, सुपर्णा निर्माण कर सकता है। रावण भी सक्सेसफुल था, आप कार की बात कर रहे हैं, उसके पास गोल्डन लंका था, गोल्डन एयरप्लेन भी था, तो कितना सक्सेसफुल रहेगा आप सोचिए, बट स्टिल ही इज फ्रस्ट्रेटेड। व्हाई? बिकॉज ही रिजेक्टेड राम, बिकॉज ही रिजेक्टेड मोरालिटी, बिकॉज ही रिजेक्टेड वैल्यूज, बिकॉज ही रिजेक्टेड एथिक्स। देयरफॉर हमें रावण नहीं बनना है, हमें अर्जुन बनना है। अर्जुन भी सक्सेसफुल था बट विथ एथिक्स, वैल्यूज, संस्कार। दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आई वॉन्ट टू से। तो वी आर हियर जस्ट टू कन्वे दिस मैसेज ऑल ऑफ यू, ओके। तो दिस इज एग्जैक्टली बिकॉज ऑफ माइंड। इट इज सेड दैट 77% ऑफ एवरीथिंग वी थिंक इज नेगेटिव एंड 60,000 थॉट्स थ्रू हिज माइंड मस्ट ऑफ विच आर रेंडम एंड अननेसेसरी। मोर देन 60,000 थॉट्स रेंडम और अननेसेसरी होता है। 95% ऑफ दोज थॉट्स वेर द सेम एज द वन वी थॉट द डे बिफोर। इट्स लाइक दैट। तो इट इज सेड दैट 75% ऑफ ऑल इलनेस आर सेल्फ इंड्यूस्ड। ज्यादातर जो रोग होता है मन के कारण होता है, चिंता के कारण होता है, और ज्यादातर स्टूडेंट्स भी आजकल क्या है, फ्रस्ट्रेटेड है। भारत में मोर देन 10,000 स्टूडेंट एवरी ईयर कमिट सुइसाइड, मोर देन 33,000 पीपल कमिटिंग सुइसाइड एवरी ईयर इन इंडिया। इन अमेरिका मोर देन 43,000
persons are committing suicide every year. तो मॉडर्न सोसाइटी में हम जी रहे हैं, बहुत फैसिलिटी है. अमेरिका में क्या प्रॉब्लम है? दुनिया का 44% वेल्थ, रिमेंबर 44% वेल्थ किसके पास है? पर ईयर 43,000 सुइसाइड. और ड्रग्स लेना वहां पर क्या है? कॉमन है. ड्रग्स लेना, दारू पीना, जा जो कि अनाचार करना, वो जनरल वहां का नॉर्मल एक्टिविटी. ऑल आर फ्रस्ट्रेटेड, फैमिली लाइफ इज नॉट देयर. That is exactly American society. Because everything they have, but they don't have sanskar, values, morality in life. और mind का एक problem है, मन जब शांत नहीं रहता है, और मन का frustration का कारण generally हमारा हृदय में, हमारा शरीर में भी रोग होता है. तो एक बार भगवान विष्णु ने एक शैतान को भेजे कि तुम धरती पर जाओ और धरती पर जाके 3,000 लोग को मार दो. वो शैतान आया, 3,000 लोग को मार दिया, और भगवान विष्णु के पास 30,000 लोग पहुंच गए. वो शैतान को बोले, भगवान ने बुलाया, अरे मैं तुझे बोला था 3,000 लोगों को मारने के लिए, तुमने 30,000 को मार दिया. तो शैतान ने कहा, मैंने 3,000 को ही मारा है, लेकिन बाकी जो 27,000 है डर के मर गए. तो यू अंडरस्टैंड द पॉइंट? तो ज्यादातर कोरोना आप देखेंगे तो ये शैतान है. और कोरोना में क्या है, लोग तो मरे हैं, ज्यादातर लोग क्या है, डर के मर गए. इट्स लाइक दैट. देयरफॉर इफ यू कंट्रोल योर माइंड देन यू कैन हैव आल्सो ए हेल्दी बॉडी. इट्स लाइक दैट. माइंड का एक स्पेशल पावर है. क्या हो सकता है यूनिक पावर ऑफ माइंड? इज कौन बताएगा? कंसेंट्रेशन. यूनिक पावर ऑफ माइंड इज कंसेंट्रेशन, एकाग्रता. लेकिन ध्यान केंद्र कर, केंद्रित करना, दैट इज एग्जैक्टली स्पेशल पावर ऑफ माइंड. मन जिसमें लगता है उसमें हम सक्सेस होते हैं, मन जिसमें नहीं लगता है उसमें हम सक्सेस नहीं हो पाते हैं. और मन जनरल नेगेटिव कार्य में ज्यादा इच्छा रखता है, पॉजिटिव के लिए इच्छा नहीं रखता. मैं बताऊंगा एंड में आपको. बट द पॉइंट आई हैव टू से कि मन का एक स्पेशल पावर है. आपका सक्सेस के लिए जो पावर चाहिए दैट इज कंसेंट्रेशन. इन स्टूडेंट लाइफ वी नीड कंसेंट्रेशन. ध्यान रखना है ना आपको, तो हमें बुक के ऊपर हमारा कंसेंट्रेशन होता है, बुक के ऊपर कंसेंट्रेशन कम होता है, फेसबुक के ऊपर ज्यादा होता है. यू अंडरस्टैंड? वी हैव बुक एंड वी हैव आल्सो फेसबुक. तो फेसबुक में ज्यादा टाइम जाता है, लेकिन बुक में कम टाइम जाता है. कि नेगेटिविटी जो है उसमें कंसेंट्रेशन मन का जो है अधिक रहता है. कैसे मन कंसेंट्रेशन से हमें सक्सेस दे सकता है? इसीलिए माइंड हैज द पावर टू मेक यू हीरो एंड माइंड हैज द पावर टू मेक यू जीरो. माइंड इज द कॉज ऑफ योर इलेवेशन एंड माइंड इज द कॉज ऑफ योर डिग्रेडेशन ऑल्सो. देयरफॉर माइंड इज द कॉज ऑफ योर सक्सेस एंड माइंड इज द कॉज ऑफ योर फेलियर. देयरफॉर माइंड कंट्रोल इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. माइंड कैन ब्रेक यू एंड माइंड कैन मेक यू ऑल्सो. What you think, that is exactly we become. That is mind. Therefore, mind has special power and it has a special effect for your personality. Therefore, we need mind control. It is very, very essential. इसको मैं skip करता हूँ, आगे बढ़ते हैं. Okay, what is mind? थोड़ा हम देखेंगे, उसके बाद मैं function आपको बताऊंगा. तो mind, we have exactly three body. This is gross body and there is a subtle body, that is mind, intelligence, false ego. Within this gross body there is mind, intelligence and false ego, and within the subtle body there is a spiritual body that is called soul.
तो कभी कभी आप आपका मन में दो प्रकार की वॉइस आता है, एक पॉजिटिव वॉइस और एक नेगेटिव वॉइस आता है सबके मन में, रेज योर हैंड। हाँ, सबके मन में। कभी सोचा ये दो वॉइस क्यों आता है? क्योंकि दो एंटिटी से, एक वॉइस माइंड से आता है, दूसरा वॉइस आप से आता है। आप कुछ पढ़ना चाहते हो, सब लोग पढ़ने की इच्छा रखते हैं, लेकिन मन क्या बोलता है? आईपीएल चल रही, लेकिन मन क्या कहता है? थोड़ा पठान देख के आएंगे। तो मन जनरली हमें क्या बना देता है? पठान बना देता है। मन हमें क्या बना देता है? टपर से टपोरी बना देता है। अब देखे रहेंगे, 10th स्टैंडर्ड में अच्छे स्टूडेंट्स रहते हैं, उसके बाद कॉलेज में जाते हैं और हॉस्टल में रहते हैं और नेगेटिविटी में ज्यादा लिप्त हो जाते हैं, उसके पश्चात वो फेल हो जाते हैं, टप्पर टपरी बनते हैं। ऐसा स्टूडेंट देखा है कि नहीं? देखे हैं इसे। मेरा एक दोस्त भी है, मैंने अभी अच्छा स्टैंडर्ड पे है, नेटवर्किंग इंजीनियरिंग है, अब इंजीनियर कर रहा है वो, मैंने जॉब पे है, बट 12th तो पास नहीं हो पाया साइंस में। वो ट्राई किया, 2 अटेम्प्ट किया, लेकिन पास नहीं हो पाया। और हमारा स्कूल में वो टप्पर था, वो नंबर 1 रहता था, मैं 2nd रहता था, बट वो पास नहीं हो पाता था, हो पाया 12th में। उसके बाद वो डिप्लोमा किया, उसके बाद नेटवर्किंग इंजीनियरिंग किया, उसके बाद अभी थोड़ा अच्छे पोजीशन में। तो कहने का अर्थ है, दैट इज द पावर ऑफ माइंड। तो नेगेटिव जो वॉयस वो मन से आता है और पॉजिटिव जो वॉयस आत्मा से आता है। इसका डिटेल्स थोड़ा आगे मैं बताऊंगा आपको। तो व्हाट इज माइंड? माइंड इज वन ऑफ द सटल एलिमेंट्स ऑफ लिविंग बॉडी। तो हमारा 5 इंद्रिया है, ज्ञान इंद्रिया है, दैट इज आई, नोज, ईयर, टंग एंड स्किन। वी गेट डिफरेंट इंफॉर्मेशन, डिफरेंट नॉलेज फ्रॉम दिस 5 नॉलेज अक्वायरिंग सेंसेस। एंड माइंड इज एग्जैक्टली द कंट्रोलर ऑफ दिस 5 सेंसेस। Therefore, it is a subtle sense, but it is the controller of our system. So, it is the 6th sense and controller of our system. Therefore, it is the king of our senses. And mind is the reservoir of desire, thoughts and ideas. And the word manushya or man came from the word mana. हमें कहा जाता है मनुष्य, क्यों मन का बात ज्यादा सुनते हैं, इसलिए हम मनुष्य हैं। मानव, मन का वश में रहकर हम कार्य करते हैं, इसलिए हमें क्या कहा जाता है? मानव कहा जाता है। मेन और वुमेन, ये भी मन से ही आया है। तो दैट इज एग्जैक्टली बिकॉज ऑफ माइंड। दो प्रकार के माइंड है, एक है कॉन्शियस माइंड और एक है सबकॉन्शियस माइंड। कॉन्शियस माइंड मींस, सिंपल वे में आपको बताता हूं, इसका बहुत बड़ा साइंस है, बट सिंपल वे, कॉन्शियस मतलब एक्टिव माइंड। आपका मन में जो चल रहा है अभी, वो जनरली कॉन्शियस माइंड है, और अंदर भी बहुत सारा डेटा है आपके पास, वो क्या है? सबकॉन्शियस माइंड है। जिस प्रकार ये पीपीटी आप देख रहे हैं, तो लैपटॉप में ये पीपीटी आप देख रहे हैं, ये कॉन्शियस माइंड है, लेकिन ये लैपटॉप में बहुत सारा डेटा है, दैट इज एग्जैक्टली क्या है? सबकॉन्शियस माइंड है। वैसे इंटेलिजेंस का स्पेशल पावर है क्रिएटिविटी एंड डिस्क्रिमिनेशन, एंड सोल का स्पेशल पावर है इमोशन एंड नॉलेज एंड चॉइस। चॉइस आपके पास है, माइंड नेगेटिव आइडिया देगा, बट चॉइस इज देयर विथ यू। लाइफ इज लाइक बीड़ी, बीड़ी पिया है कोई कभी यहां पर? नहीं। ओके, लाइफ इज लाइक बीड़ी। बीड़ी में आग लगता है ना, तो जीवन में भी आग लगता है। बीड़ी जलता है ना, तो जीवन में भी सब लोग जलते रहते हैं, और बीड़ी खत्म हो जाता है, वैसे जीवन में हमारा खत्म। लाइफ इज लाइक बीड़ी, और बीच बीच में धुआं निकलता है। ओके, हमारा बीच बीच में भी धुआं निकलता है। बी फॉर बर्थ एंड डी फॉर डेथ। तो बी, बर्थ आपके हाथ में है? नहीं, फोन करके आए थे, मम्मी आ रहा हूं मैं, थोड़ा व्यवस्था करना, ऐसा नहीं। डेथ आपके पास है कंट्रोल? तो बर्थ का कंट्रोल आपके पास नहीं है, डेथ का कंट्रोल भी आपके पास नहीं है। इन बिटवीन बी एंड डी देर इज सी। सी इज चॉइस। चॉइस की कंट्रोल आपके पास है। आप बुक देखना चाहते हो या फेसबुक देखना चाहते हो? आप पॉजिटिव थिंग के ऊपर फोकस करना चाहते हो या नेगेटिव चीज के ऊपर फोकस करना चाहते हो? आप ऑर्डिनरी चीज के ऊपर फोकस करना चाहते हो या एक्स्ट्राऑर्डिनरी चीज के ऊपर फोकस करना चाहते हो? ये जो चॉइस है आपके पास है, दैट इज द सोल। माइंड आपको ऑर्डिनरी थॉट्स देगा, आइडियाज देगा, बट आपके पास चॉइस है, आप
ऑर्डिनरी चीज के ऊपर फोकस करना चाहते हो या एक्स्ट्राऑर्डिनरी चीज के ऊपर फोकस करना चाहते हो. देयरफॉर माइंड कैन मेक यू ऑर्डिनरी एंड माइंड कैन मेक यू एक्स्ट्राऑर्डिनरी. दैट इज द पावर ऑफ माइंड. देयरफॉर व्हेन माइंड इज कंट्रोल यू आर एक्स्ट्राऑर्डिनरी, व्हेन माइंड इज नॉट कंट्रोल यू आर एग्जैक्टली ऑर्डिनरी. देयरफॉर माइंड कंट्रोल इज एसेंशियल इन आवर लाइफ. इसको भी स्किप करता हूं. फंक्शन ऑफ माइंड में हम जाते हैं. तो हाउ एग्जैक्टली माइंड एक्ट्स, अभी थोड़ा मैं बताया. पावर ऑफ माइंड क्या बताया? व्हाट इज द पावर ऑफ माइंड? कंसंट्रेशन. ठीक है ना. थोड़ा हमने माइंड का थोड़ा इन्फ्लुएंस हमने देखा कि हाउ थॉट्स आर देयर. अभी हम देखेंगे डिफिनेशन ऑफ माइंड देखा, अभी फंक्शन ऑफ माइंड देखेंगे. तो दिस इज अ स्पेशल थिंग वी कैन अंडरस्टैंड. माइंड का फुल फॉर्म क्या है? माइंड का स्पेलिंग क्या है? MIND. तो इसको एक एक्रोनिम के द्वारा हम देखेंगे. MIND. M फॉर मिसडिरेक्शन. मन क्या करता है? जनरली मिसडिरेक्ट करता है कि नहीं? तो ये नेचुरल है माइंड के लिए. तो माइंड का स्पेशल फंक्शन इज टू मिसडिरेक्ट यू. कैसे करता है मैं आपको बताता हूं. तो सब लोगों ने लैपटॉप है, सबके पास स्मार्टफोन है, सब लोग यूज करते हैं. तो कभी स्मार्टफोन में मान लो कुछ पॉजिटिव मटेरियल, स्टडी मटेरियल आप लोग पढ़ रहे हो, अचानक उसमें पॉपअप आता है कि नहीं? तो पॉपअप जो आता है, आपका अटेंशन किसके ऊपर जाता है? वो पॉपअप के ऊपर जाता है, राइट? तो आप कुछ स्टडी करना चाहते हो, अचानक एक मान लो पॉपअप आया शादी.com. ओके ना. तो आपका मन कहां पर गया? वो शादी.com का जो पॉपअप है उस पर गया. अभी आप क्या करेंगे? उसमें तीन ऑप्शन है, मिनिमाइज, क्लोज, ओपन, है कि नहीं? आपके पास चॉइस है. आप मिनिमाइज कर सकते हैं, बाद में शादी करूंगा, है कि नहीं? ओपन कर सकते हैं, अभी शादी करना है, और क्लोज कर सकते हैं, कभी शादी नहीं करूंगा. ओके ना. ये चॉइस आपके पास है. उस पॉपअप में इतना शक्ति नहीं है कि आपका शादी करवा दे, आपको डिस्ट्रैक्ट कर ले, लेकिन वो आएगा. दिस इज द सिस्टम. ये से सॉफ्टवेयर बनाया गया है एडवर्टाइज के लिए, लेकिन चॉइस आपके पास है. ठीक उसी प्रकार ये जो माइंड है, ये जो शरीर है, ये भी एक कंप्यूटर जैसे, ये स्मार्टफोन जैसे. तो स्मार्टफोन में जैसे हार्डवेयर पार्ट है, वैसे ही जो क्रॉस बॉडी हम देख रहे हैं वो हार्डवेयर पार्ट है. स्मार्टफोन में जैसे सॉफ्टवेयर पार्ट है, वैसे माइंड इंटेलिजेंस जो है ये सॉफ्टवेयर पार्ट है. और स्मार्टफोन को ऑपरेटिंग करने वाला जो व्यक्ति है, वैसे ही आप इसका ऑपरेटिंग कर रहे हैं. सोल इज द ऑपरेटर, दैट इज डिफरेंट पर्सनैलिटी. इसीलिए जो पॉपअप आता है आप देखते हो. अब देखिए ऑब्जर्व करने वाला व्यक्ति अलग है. मन में थॉट आया, दैट इज एक्चुअली पॉपअप. और उस पॉपअप में नेगेटिव पॉपअप आता है, पॉजिटिव पॉपअप भी आता है, लेकिन आपको एक्सेप्ट करना है या रिजेक्ट करना, क्लोज करना और मिनिमाइज करना, ओपन करना या नहीं करना, किसके ऊपर डिपेंड करता है? आपके ऊपर डिपेंड करता है. तो ज्यादातर स्टूडेंट्स आजकल नेगेटिव वेबसाइट में जाते हैं, तो मन में नेगेटिव थॉट्स आ जाता है, अरे वो वेबसाइट जाके थोड़ा देखता हूँ. बार बार आप मना करते हैं, लेकिन एंड में कोई सक्सेस होता है, कभी कभी सक्सेस होते हैं, कभी कभी फेल भी हो जाते हैं. अरे ओपन कौन करता है? हम करते हैं. देयरफॉर वी हैव द चॉइस. तो माइंड बार बार थॉट्स देता है, दैट इज पॉपअप. जिस प्रकार स्क्रीन में बार बार आप क्लोज करने के बाद भी थोड़ी देर के बाद फिर से आए हो शादी.com, या कोई कपड़े का एडवर्टाइज आएगा, या गाड़ी का एडवर्टाइज आएगा, या कुछ भी एडवर्टाइज आएगा, है कि नहीं? लेकिन जब तक आप उसको एक्सेप्ट नहीं करते हो, पॉपअप में इतना पावर नहीं है. तो माइंड इज नॉट ए लिविंग एंटिटी, बट इट इज ए वर्चुअल एंटिटी. ये वर्चुअल है, पॉपअप इज ए वर्चुअल एंटिटी. यू आर लिविंग एंटिटी, यू हैव लिविंग पावर, यू कैन कंट्रोल दैट पॉपअप. बट उल्टा हम क्या करते हैं? पॉपअप जो बताता है उसको जनरली हम चॉइस करते हैं. तो स्क्रीन पे तो पॉपअप आता है, पर मन में पाप आता है. पाप मतलब क्या है? नेगेटिविटी, जिसको आप आजकल नेगेटिव बोलते हैं, नेगेटिव थॉट्स, नेगेटिव एक्टिविटी, उसको जनरली प्योर हिंदी में क्या कहते हैं? पाप कहते हैं. तो पॉपअप होता है, और आपके पास चॉइस है उस पाप को कंट्रोल करना या नहीं करना. देयरफॉर माइंड कैन इंपेल यू, बट कैन नेवर कंपेल यू. मन आपको इंपेल कर सकता है, इंपल्शन दे सकता है, लेकिन ये कंपल्सरी नहीं है. आप जब तक चॉइस नहीं करते हैं, तब तक जनरली क्या है, आपको पॉपअप कुछ नहीं कर पाएगा.
और पाप का जो थॉट्स आपके ऊपर कुछ प्रभाव डाल नहीं पाएगा, लेकिन बार बार आना उससे हम फ्रस्ट्रेट होके, उससे हम अट्रैक्ट होके नेगेटिव कार्य कर लेते हैं। देयरफॉर मन को कंट्रोल करना है तो तीन चीज पहला आप याद रखिए, पहला तीन चीज है, फर्स्ट क्या है, पॉप अप आएगा तो आपको क्या करना है, रिफ्यूज, मना करना है। पहला रिफ्यूज, रिफ्यूज करने के बाद फिर से पॉप अप आएगा, ओके ना। तो सेकेंडली आपको क्या करना है, एब्यूज, गाली देना है, किसको, बाजू वाले को नहीं, मन को, ओके, मन को ही गाली देना। बहुत गाली देते हैं ना हम लोग, अपने मित्र को गाली देते हैं और बाकी किसको गाली देते हैं, लेकिन मन को अभी गाली देना शुरू कीजिए। पहले यूज, पहले रिफ्यूज, बाद में एब्यूज, उसके बाद यूज। पॉजिटिव कार्य में उसको नियोजित करो, खाली से छोड़ देंगे तो नेगेटिव एक्टिविटी करता रहेगा, नेगेटिव थॉट्स वो देता रहेगा। देयरफॉर फर्स्ट एग्जैक्टली रिफ्यूज द माइंड, देन एब्यूज द माइंड, देन यूज द माइंड। इफ यू डोंट रिफ्यूज योर माइंड, माइंड विल रिफ्यूज यू। If you don't abuse your mind, mind will abuse you. If you don't use your mind will misuse you. This is the power of mind. Therefore, आपके पास वो चॉइस है, कंट्रोल करने की पावर है। एक वीडियो दिखाता हूं, देखते देखो आप कैसे माइंड काम करता है। तो इसमें आप देखिए माइंड के हिसाब को मिसडायरेक्ट कर रहा है, उसको ध्यान से देखने की प्रयास। ध्यान से देखिए, बाद में प्रश्न पूछूंगा आपको कैसे माइंड काम करता है। तो आप लोगों ने देखा ये, तो इसे माइंड कैसे मिसडायरेक्ट कर रहा है आपको पता चला कैसे, क्या कौन शेयर करना चाहेगा?
किसी से माइंड एक जल्दी मिसडिरेक्ट किया है, कौन बताएगा? यस, ओके ओके, एनीवन वांट टू स्पीक? हाँ, लालच था, सेटिस्फाई नहीं था। तो पहले ब्लैक होल में क्या निकला? वो चॉकलेट। उसके बाद उसका मन में पॉपअप आया, अरे चॉकलेट यहां से निकल गया तो अभी तिजोरी में पैसा भी है। तो पॉपअप देखो थॉट्स कैसे आता है। उसके बाद वो तिजोरी से पैसा निकला और एक पॉपअप आया, क्या और भी अंदर है, भीतर जाके देखना थोड़ा। तो पूरा इंट्रिक मारता है, उसके बाद वो गिर जाता है। दिस इज एग्जैक्टली माइंड, ऐसे नेगेटिव थॉट्स आता रहता है। और एक वीडियो देखो आप, दिस इज बिकॉज ऑफ अ ग्रीड, ओके? एंड सेकेंड, ट्राई टू सी इट। हाँ, लर्निंग फ्रॉम मिस्टेक, ओके। ये भी देखो, वेरी वेरी नाइस वीडियो। पुराना वीडियो है ये, बट अच्छा मैसेज आपको मिलेगा। तो ये किस प्रकार माइंड इसमें क्या कर रहा है, मिसडिरेक्ट कैसे किया? तो इसमें माइंड कैसे मिसडिरेक्ट किया है, कौन बताएगा? तो पहला बिकॉज ऑफ ग्रीड, एंड दिस इंसिडेंट बिकॉज ऑफ लस्ट। बिकॉज ऑफ लस्ट देयर इज एग्जैक्टली फाइटिंग। एंड उसके बाद क्या है, बिकॉज ऑफ एंगर, क्रोध के कारण भी। तो इस प्रकार जनरली मन क्या करता है, हमें मिसडिरेक्ट करता है। दिस इज एग्जैक्टली मिसडिरेक्शन ऑफ माइंड। तो राइट चीज के ऊपर हमारा जो फोकस है उसको लेने की जो कार्य करता है, डिस्ट्रैक्ट जो करता है, दैट इज एग्जैक्टली क्या है, माइंड। सेकेंड पॉइंट हम देखेंगे, आई फॉर इमेजिनेशन। तो मन इमेजिनेशन में मजा लेता है, रियलिटी में मजा नहीं लेता है। तो आजकल देखेंगे, वी आर लिविंग इन द वर्ल्ड ऑफ इमेजिनेशन। सब कुछ इमेजेस है ना, मूवी देखते हैं, क्या है, इमेजेस। आपके पास स्मार्टफोन है, क्या है वो सब, फेसबुक हो, यूट्यूब हो, इंस्टाग्राम हो, टेलीग्राम हो, एक नहीं, दैट इज एवरीथिंग इज एग्जैक्टली इमेजेस। एंड इमेजेस में जितना इमेज इमेजिनेशन, जितना इमेजिनरी रहेगा उसमें मजा आएगा, रियलिटी में उतना मजा नहीं आएगा। पिक्चर्स जितना इमेजिनरी रहेगा उतना मजा आएगा। जैसे कि पिक्चर्स में आप देखे रहेंगे, एक हीरोइन रहता है और हीरोइन को गुंडे लोग किडनैप कर दी, किडनैप करके अपने बंगलों में बांध के रख दी। हीरो को पता चल गया तो हीरो अपना कार लेके आता है, देखता है पूरा बंगलो चारों ओर से बंद है, अंदर जा नहीं सकता है। तो गाड़ी क्या करता है, दीवार पे टकराता है, दीवार टूट जाता है, अंदर जाता है। उसके हाथ में 6 राउंड और रिवॉल्वर रहता है और गुंडे लोग के हाथ में AK-47 रहता है। वो लोग AK-47 में मारते रहते हैं लेकिन उसको एक भी गोली नहीं लगता है। और इसके पास एक बंदूक 6 राउंडर रहता है, 6 गोली मारता है, 6 गुंडे मर जाते हैं। बाद में हीरोइन को बचा के लेके आ जाते, सब लोग तालियां। लेकिन सबसे आश्चर्य की बात क्या है कि कार आता है, दीवार को टकराता है, दीवार टूट जाता है, कार का ग्लास नहीं टूटता है। ये भी सबसे बड़ा आश्चर्य है। आपको असली में मान लो ऐसा फोन आएगा कि आपका हीरोइन को कोई बांध लिया है, तो आप क्या करेंगे, स्विच ऑफ करके सो जाएंगे।
रियलिटी जनरली लोग पिक्चर में नहीं दिखाएंगे, तो पिक्चर में जितना इमेजिनेशन रहेगा उतना अच्छा लगता है. Our mind takes pleasure in imagination, and because of this imaginary activity, mind क्या करता है, हमें past में रखता है और future में रखता है. This is very very important point. The mind keeps you in past, and mind keeps you in the future, and mind never allow you to focus on present. Past के लिए हम lament करते रहते हैं, दुखी रहते हैं, चिंता करते हैं, और future के लिए भयभीत रहते हैं. ये मन का नेचर है, एंड प्रेजेंट को भूल जाते हैं. बट इन रियलिटी पास्ट इज हिस्ट्री, प्रेजेंट इज मिस्ट्री, बट फ्यूचर इज मिस्ट्री, बट प्रेजेंट इज ए गिफ्ट. देयरफॉर इट इज कॉल्ड प्रेजेंटेशन. बोलते हैं ना, मैं प्रेजेंटेशन आपको दिया, तो इट इज ए गिफ्ट. एंड प्रेजेंट आपको क्या कर सकता है, आपका डिसाइड कर सकता है आपका फ्यूचर क्या होगा, आपका पास्ट क्या होगा. देयरफॉर माइंड इज लाइक एग्जैक्टली पेंडुलम. वो क्या करता है, इसे हिलता रहता है, पास्ट में जाता है, प्रेजेंट में जाता है. पास्ट में कुछ हो गया, फेल हो गया, या कुछ भी हुआ आपका, और कोई गाली दिया कि कॉन्फ्लिक्ट हुआ, उसको चिंता कर करके आपका कंसंट्रेशन पावर लॉस हो जाता है. और फ्यूचर का भय रहता है, जॉब मिलेगा कि नहीं, शादी होगा कि नहीं, पास होगा कि नहीं, होंगे कि नहीं, इस प्रकार विचार करके जनरली हम क्या करते हैं, कंसंट्रेशन को नष्ट कर देते हैं. देयरफॉर माइंड डिस्ट्रॉय योर कंसंट्रेशन by distracting you towards past and towards future. Therefore, we have to control the mind and keep the mind in present. Present में आपको रखना चाहिए. तो आप क्लास में भी बैठे रहेंगे, यहां पर आप सुन रहे हैं, आपका माइंड अभी और कहां पर भी हो सकता है. तो this is exactly like pendulum, स्थिर नहीं होता है, अस्थिर है. इसलिए imagination मन का एक special function. Because of this imagination, mind thinks about future and थिंग्स अबाउट एग्जैक्टली क्या है, पास्ट. देयरफॉर वी हैव टू कंट्रोल द माइंड केयरफुली. दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. इसलिए माइंड का कंसंट्रेशन आप देखेंगे प्रेजेंट में नहीं रहता, जो सुन रहे हैं जो कर रहे हैं उस समय पर नहीं रहता. एक बार क्या हुआ, एक स्टूडेंट था, एक टीचर क्या कर रहे, पढ़ा रहे थे, स्टूडेंट सामने बैठा है और सोया है वो, और खराटा भी मार रहा है. तो टीचर उसको दो थप्पड़ लगाया, उठाया और पूछा कि आप वो विद्यालय में क्यों आते हो. स्टूडेंट ने कहा, सर मैं विद्या के लिए आता हूँ. विद्या मतलब विद्या को, स्टडी को विद्या कहते हैं, ओके. नहीं तो विद्यालय में तुम क्यों आता है ना, विद्या के लिए आता हूँ. तो विद्या के लिए आया है तो सोया क्यों है, आज विद्या आई नहीं इसलिए मैं सो गए. तो उसका डिस्ट्रैक्शन कहाँ पे है, प्रेजेंट में नहीं है, जो पढ़ाया जा रहा है उसके ऊपर नहीं है, विद्या नहीं है. तो विद्या लड़की भी हो सकते हैं, लड़के भी हो सकते हैं, तो ऐसा आप मत सोचिए. द पॉइंट आई वांट टू से डिस्ट्रैक्शन. तो माइंड इधर उधर हिलता रहता है, जहां पे प्रेजेंटली फोकस करना चाहिए उसके ऊपर ध्यान नहीं देता है. आई फॉर इमेजिनेशन, एम फॉर मिसडिरेक्शन, आई फॉर एंड एन फॉर नेगेशन. नो टू गॉड, नो टू रिलीजन, नो टू वर्चू, no to sense control, no to kindness, no to humility, no to tolerance, no to non-violence, no to honesty, and no to cooperation. अच्छे जो values है उसको mind क्या करता है, accept नहीं करता है. Mind का generally sense control करना अच्छा है ना, लेकिन mind क्या बोलता है, don't control sense, enjoy the senses, don't be violent. But mind कहता है be violent. तो all the negative कार्य हम करते हैं negative values से, पॉजिटिव वैल्यू को माइंड नेग्लेक्ट करता है और नेगेटिव वैल्यू को एक्सेप्ट करता है. व्हिच इज मोर इंपॉर्टेंट, मनी और हारमोनी? व्हिच इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, हारमोनी और मनी? बट मोर इंपॉर्टेंट हारमोनी. ओके, मनी वी नीड, बट हारमोनी इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. कार और संस्कार? कंप्यूटर और कैरेक्टर? Career or care? Career. Beauty or duty? Duty. Spaceship or relationship? Spaceship. Gossip or worship? Worship. Facebook or book? Book. Internet or intent? Intent. Intoxication or satisfaction? Satisfaction. Blaspheme or fame? Fame. Blaspheme मतलब निंदा करना. Distraction or concentration? Concentration. Entertainment or enlightenment? Enlightenment.
तो दीज आर द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ आवर लाइफ, हार्मोनी, संस्कार, कैरेक्टर, केयर, ड्यूटी, रिलेशनशिप, वर्कशॉप, वर्शिप, बुक, इंटेंट, सेटिस्फेक्शन, फेम, कॉन्सेंट्रेशन एंड एनलाइटनमेंट. वी नीड एंटरटेनमेंट, वी नीड एनलाइटनमेंट ऑल्सो. आपका यहां पर एंटरटेनमेंट हो रहा है ना, और एनलाइटनमेंट भी हो रहा है, दोनों हो रहा है. ओके, द पॉइंट इज दैट वी नीड बोथ, बट वी शुड ऑल्सो फोकस ऑन दिस वैल्यूज इन अवर लाइफ. माइंड ऑलवेज सेज नो टू वैल्यूज. आप देखेंगे ये अफ्ताब और श्रद्धा का केस में, उसको हम प्रेम कहते हैं, है कि ना, बट एग्जैक्टली क्या है वो? प्रेम नहीं है, वो लस्ट है. अपना जो पर्सनल डिजायर है, सेंसुअल एक्टिविटी को फुलफिल करने के लिए कार्य किया गया है. एंड दे स्टे इन लिव इन रिलेशनशिप, ओके ना, दैट इज नॉट एल आई वी लिव इन रिलेशनशिप, दैट इज एल ई ए वी लिव इन रिलेशनशिप. तो लिव इन रिलेशनशिप जो है, इट्स एग्जैक्टली अगेंस्ट द वैल्यूज, देयरफॉर देयर इज सच प्रॉब्लम्स, देयरफॉर वी शुड बी वेरी केयरफुल. ये माइंड का काम है, चलो लिव इन रिलेशनशिप अभी चल रहा है सोसाइटी में, बट रियलिटी क्या हुआ, श्रद्धा जैसे केसेस बहुत सारा बढ़ रहा है आप देखेंगे भारत में. तो बिकॉज ऑफ दिस एग्जैक्टली व्हेन यू नेग्लेक्ट वैल्यूज, एग्जैक्टली यू आर नेग्लेक्टिंग आवर सेल्फ. व्हेन यू नेग्लेक्ट वैल्यूज, यू आर एग्जैक्टली नेग्लेक्टिंग आवर हैप्पीनेस, आवर पीस, आवर वेलफेयर. देयरफॉर डोंट ट्रस्ट योर माइंड. इफ यू ट्रस्ट योर माइंड, दैट मीन्स यू डोंट ट्रस्ट योर सेल्फ. If you act based on the detection of mind, that means you are not acting for your welfare. Therefore, it is very very essential to understand the nature of mind. Always mind ke kabhi aisa bolega nahi ki positive upar cheez ke upar focus karo, value ko accept karo, but we have to control it. Okay, this is exactly negation. And last point, D for deterioration or destruction. To if you live a life based on misdirection, imagination and negation, at the end what will happen? Destruction of relationship, friendship, united family, respect, obedience, memory, health, strength, duration of life, peace, concentration and success also. So the point I am to say that we have to control our mind. Therefore it is said, due to the influence of the present iron age, the sons of the wealthy are misguided by sense enjoyment and they forget the good chance they have for spiritual enlightenment. Therefore, nature by her laws is setting fires in these golden homes. It was the golden city of Lanka under the regime of the demoniac Ravan that was born to assess. That is the law of nature. This is the exact law of nature. So, Ravana was a successful person, as I have told you. बट उसका लंका भी जल गया एंड ही लिव्ड ए लाइफ ऑफ फ्रस्ट्रेशन. अब रावण का लाइफ देखेंगे ना, उसका जैसे एंजॉयमेंट आज तक कोई किया नहीं. आप सोच रहे हो कि मैं अमेरिका जाके कुछ करूंगा. रावण का विजन क्या है? अमेरिका नहीं, अमरावती, द कैपिटल ऑफ हेवनली प्लैनेट, स्वर्ग का जो राजधानी है उसको क्या कहते हैं? अमरावती. और वहां पर जाके वो अपना जनरली हनीमून करता था. तो द पॉइंट आई हैव टू से दैट इज द पावर ऑफ रावण. But still he is frustrated because he don't have values. And he acted according to the direction of the mind, misdirection and imagination and negation. Therefore, this Ravana was destroyed. So, Ravana ka Lanka mein to Hanuman ne aag lagaya. Lekin hamara Lanka mein hum kya karte hain? Khud hi aag laga dete hain. Swayam hi aag laga dete hain. So, that is exactly problem because of uncontrolled mind. So, this is four function of mind and how to control mind, we'll see some other time. Okay, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Ram Ram.